सकते हैं कि ये मस्जिद का गेट है और इधर का ये वज़ू खाना था। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ही जो है बुलडोज़र पूरी तरीके से चला गया है और साफ तौर से कहना ये है कि ये किसी का भी कार्रवाई नहीं है, मस्जिद कमेटी नहीं बुलवाया है। क्या बोलेंगे आप भाई? नहीं, सरकार तो लेने की बात है, मगर और भी कब्जा हैं, जैसे जगह मंदिर और भी चीज़ें हैं, मगर इस चीज़ को सरकार क्यों नहीं देखती है? मतलब एक चीज़ हमारी मस्जिद को टारगेट करा जा रहा है, ये तो चीज़ है ही। चलो हमने घेरी भी, मगर आबादी जैसे बढ़ रही थी हमने जब ही करा है, ना कि हमने अपनी मर्जी से घेर दी। आबादी जैसी जैसी बढ़ती गई हमने उस हिसाब से थोड़ा सा हो गया जो भी हुई। मगर आज जो नौबत आई है, चलो हमने MCD की बात मानी, उसकी मानी, सरकार की मानी, आज जाके हमने अपना आप ही बुलडोजर बुला के अपना आप ही हम इस चीज़ को करवा रहे हैं। मतलब पहले कुछ लोग नमाज पढ़ने आते थे, फिर लोग बढ़ते चले गए। जैसे आबादी पूरी मुसलमानों की हो चुकी है, घनी आबादी, उस हिसाब से अब जगह बहुत कम पड़ती है भाई। जुम्मे में नमाज के लिए बहुत होती है, पब्लिक बाहर तक हो जाती है, हमें कोई दिक्कत होती थी, बहुत से को परेशानी होती थी। जगह बढ़ा ली थोड़ी सी बढ़ गई जगह।